अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राशिद है और आज मैं आपको बताऊंगा कि विंडो में जो स्टार्ट का बटन होता है, ठीक है, उसकी डिज़ाइनिंग हम करने वाले हैं। ठीक है, सिंपल सा लोगो है ये, इसमें कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही सिंपल है। जैसे कि आपको पता है कि हमारी अभी जो है वो बहुत ही बिगनिंग वाली जो है वो सीरीज़ चल रही है, जिसमें हम बहुत से बेसिक से लोगोस जो है वो डिज़ाइन कर रहे हैं। तो हम इसको भी डिज़ाइन करते हैं। आज इसको किस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं। और इसको मैं इसको भी कन्वर्ट टू कर्व किया मैंने। और यहाँ से जो है वो इसमें मैं कलर जो है वो कर देता हूँ। एक ग्रीन आ जाएगा और यहाँ पे ये आ जाएगा। उधर जो है वो ये वाला कलर आ जाएगा। ठीक है, इनकी आउटलाइन को मैं ख़त्म कर देता हूँ और यहाँ से जो है वो मैं ये चीज़ कर दूँगा और इसकी जो है वो यहाँ पे ही आ जाएगा वाइट। इसका जो है वो इधर आ जाएगा, यहाँ तक थोड़ा ज़्यादा कर देता हूँ। और जो लास्ट वाला है उसका यहाँ तक आ जाएगा। इसको कलर कर देता हूँ मैं ये वाला, और इसकी आउटलाइन जो है वो मैं ख़त्म कर देता हूँ। इसको ले आया हूँ यहाँ पे। ठीक है, और इसका कलर थोड़ा मैं जो है वो कम डार्क कर लेता हूँ। और इसको भी जो है वो थोड़ा सो आपका ये बटन का जो लोगो है वो रेडी है। ठीक है, स्टार्ट बटन। और इसको जो इसको कन्वर्ट टू बिटमैप कर देता हूँ। ठीक है जी। तो ये विंडो में स्टार्ट का बटन होता है, वो मैंने आपको बताया कि डिफरेंट छोटी छोटी टेक्निक्स मैंने आपको सिखाई हैं। तो आज के लिए यही है, नेक्स्ट इससे आगे बात करेंगे। शुक्रिया आपके टाइम का, थैंक यू सो मच।